بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي افوض امري الى الله ان الله بصير بالعباد اللهم صل على محمد وآل محمد صلوات قبولیت عبادت واسطے صلوات بخشش گناہان واسطے سلامتی ایمان واسطے اپنے گھراں چ خیر و برکت واسطے اپنے مرحومین دی مغفرت واسطے شہداء دی بلندی درجات واسطے صلوات بانی محترم دے گھر خیر و برکت واسطے انہاں دیاں اولاداں دی سلامتی واسطے انہاں دے مرحومین دی مغفرت واسطے دین آل محمد دی معرفت واسطے صلوات مکتب آل محمد دے خلاف ہون والی ہر سازش دی ناکامی واسطے مومنین دے اتحاد واسطے دشمن دی رسوائی واسطے عزاداری مظلوم کربلا دے تحفظ واسطے صلوات آدی برحق حجت خدا جانشین مصطفیٰ وارث کربلا فرزند زہرا حضرت ولی عصر علیہ السلام دے ظہور دی تعجیل واسطے صلوات ماشاء اللہ لا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ الذی هو اقرب الی من حبل الورید اللهم نور قلوبنا بولاية آل محمد السلام و السلام على سید الامی المقی المدنی العربی القرشی الحاشمی صاحب وقار و سکینہ المدفون بارض المدینہ اب القاسم محمد المصطفیٰ الذي قیل فی شانہ
وَمَا إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ الطَّيِّبِينَ الطَّاهِرِينَ الْمَعْصُومِينَ الْمُنْتَجَبِينَ الْمُنْتَخَبِينَ الْمَظْلُومِينَ الذين ذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا دعا ہے مالک بے نیاز سب دی حاضری قبول فرمائے ہر گھر خیر و برکت دا نزول فرمائے او کریم ذات لفظاں دی محتاج نہیں جڑیاں دعائیں سوچی بیٹھے ہو مالک قبول و مستجاب فرمائے چوڑاں دا صدقہ ہر مومن نو اجر عظیم عطا فرمائے سب دے مرحومین دی مغفرت فرمائے شہدائے ملت جعفریہ دے درجات بلند فرمائے بانی محترم نو اجر عظیم عطا فرمائے انہاں دیاں اولاداں سلامتی عطا فرمائے خیر و برکت نصیب فرمائے مرحومین دی مغفرت فرمائے دین آل محمد تے ثابت قدمی عطا فرمائے مکتب آل محمد نو سربلندی عطا فرمائے تشیع دے خلاف ہون والی ہر سازش ناکام فرمائے مومنین نو اتحاد عطا فرمائے اور امام ولی عصر حضرت خدا علیہ السلام دے ظہور استعجیل فرمائے قبولیت دعا واسطے صلوات اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم حمد ہے اس خدا واسطے جیڑا بے مثل بھی ہے اور لا شریک بھی ہے کائنات دے وچ اس دی حکومت ہے جس دے ملک دی حد کوئی نہیں جس دی مملکت دی سرحد کوئی نہیں ساری کائنات اللہ دی محتاج ہے لیکن او کہن دا محتاج نہیں نہ کہ نبی دا محتاج ہے نہ کہ امام دا محتاج ہے نہ کسی طاقتور فوج دا محتاج ہے اگر کوئی اس دے اقتدار نو چیلنج کرن واسطے ہاتھیاں تے سوار ہو کے مضبوط لشکر آن کے اس دے گھر تے حملے دا ارادہ کرے تاں او ہاتھی دے مقابلے شیر نہیں ٹریندا بلکہ نکیاں نکیاں چڑیاں دے ذریعے ہاتھی مروا کے ڈسیند ہے جو علا کل شئن قدیر میں آپ ہاں پھر انسان نال محبت کریں دے بڑی جلدی نال دامہ نے وقت اتنا وسیع نہیں انسان نال محبت کریں دے نفرت نہیں کریں دا اسنو اچھا ویکھنا چاہن دے اسنو صاحب کردار ویکھنا چاہن دے انسان نو اللہ شریف ویکھنا چاہندا ہے انسان نو ہر بدماشی تو محفوظ رکھنا چاہندا ہے انسان نو ہر برائی تو دور ہٹاونا چاہندا ہے ہر اچھائی دا عادی بناونا چاہندا ہے اس واسطے انسان دی بہتری دا جیڑا طریقہ کار آئی اس نو دین اسلام دی شکل اچ پیش کیتا اے دین اللہ آپ بنایا ہے اس دے وچ تبدیلی کوئی نہیں اس دے وچ مداخلت کوئی نہیں اس دین وچ قیاس کوئی نہیں اے عقیدہ بھی اللہ بنایا عبادتاں دے طریقہ کار بھی اللہ اپنے حبیب نو دسائے حلال حرام دا تعین بھی اللہ خود کیتا اے سارا دین بنا کے اللہ پاک محمد مصطفیٰ دے حوالے کیتا پاک پیغمبر اے دین ساڈے تائیں پہنچایا اگر بیدار بیٹھے ہو تو جملہ ہدیہ کر چھوڑا اے دین پیغمبر خدا ساڈے تائیں پہنچایا اے دین پیغمبر خدا ساڈے تائیں پہنچایا اللہ دے بنائے ہوئے دین اچ پیغمبر کوئی گل لکائی نہیں کوئی گل اپنے کولو رلائی نہیں ذرا توجہ نال ذرا توجہ نال پیغمبر اعظم
अल्लाह दे दीन दी कोई गल लुकाई नहीं, कोई गल अपने कोलो रलाई नहीं। जीवें अल्लाह बनाया इवें पैगंबर पहुंचाया। कल्या बह के सुचया है जो पाक पैगंबर कोई आम हस्ती नहीं। वजह तखलीक कायनात है, इमामुल अंबिया है, सैयदुर रसूल है, बारह इमाम दा भी सरदार है, महबूब खुदा है। इतनी अजमत दे बावजूद पैगंबर कोल इख्तियार नहीं जो अल्लाह दे दीन दी कोई गल लुकावे या कोई गल अपने कोलो रलावे। फिर तेरी मेरी के औकात है जो दीन च अपनिया मर्जियां करें दे आ। फिर क्यों ये जुमले आ गए जो हर कहंदा अपना अपना अकीदा। अगर असी अपने अकीदे आप बनावने आंदे अल्लाह नू नबी भेजन दी लोड़ ही कोई नहीं। अगर हर कह अपना अकीदा आप बनावना ही तो इमाम नू कुर्बानी देवन दी जरूरत ही कोई नहीं। जेड़ा अपना अकीदा आप बनावे उसकी मर्जी जो मर्जी सड़वावे। शिया दा अकीदा बनावन आला खुदा है, डसावन आला मुस्तफा है, समझावन आले बारह इमाम है। जी हाँ, फिर दीन च पसंद ना पसंद नहीं। बिस्मिल्लाह, दीन दे विच आजादी नहीं। जेड़ी शह चंगी लगे इख्तियार कर लियो, जेड़ी शह चंगी ना लगे छोड़ दियो, जेड़ी तबीयत ते भारी गुजरे उस तो किनारा कर लियो। जैदे नाल तबीयत खुश हो वंजे उथाई खड़े रह वंजो ना। अल्लाह इंसान नू चुनन दा इख्तियार नहीं दिता बल्कि अता अदा हुक्म दिता। के हुक्म दिता? अता अदा। कहंदी अतात एक बेदी नहीं, कहंदी अतात जाकरीन दी नहीं, कहंदी अतात खुतबा दी नहीं, कहंदी अतात उलमा दी नहीं, कहंदी अतात या अल्लाह हुक्म दिता है। अल्लाह दी अतात, नबी दी अतात, इमाम दी अतात। अल्लाह दी अतात भी अतात खुदा है, नबी दी अतात भी अतात खुदा है, इमाम दी अतात भी अतात खुदा है। उलमा को रहनुमाई दा हुक्म है जो अतात, रहनुमाई दा हुक्म है जो अतात। इमाम दा क्या तरीका है? अतात रसूल दा क्या दस्तूर है? और अतात खुदा कीवें करनी? अतात दा लफ़्ज़ समझ आंदा पे है? साढ़े ते अतात वाजिब है क्योंकि असा अपने आप नू फखरिया गुलाम सड़वेने आ। फिर अर्ज करदा पे हां, फखरिया गुलाम, किसी हकूमत दे गुलाम नहीं, किसे कबीले दे गुलाम नहीं, किसे ताकतवर दे गुलाम नहीं, किसे मालदार दे गुलाम नहीं। फखरिया गुलाम असी चौदह दे गुलाम है। ए गुलामी साड़ी इबादत है। हुण गुलाम कौन होंदे? जरा तवज्जो ना, गुलाम कौन होंदे? जेड़ा अपनी मनमानी करे या सरदार दी मन्ने? बोलिया है, जरा बोलिया है, बोलिया है। अपनी मनमानी करने वाला चंगा गुलाम होंदे या सरदार दी मनण वाला चंगा गुलाम है? तुहाडे कोल पुछदा पिया, अपनी मनमानी करने वाला चंगा गुलाम होंदे, चंगा गुलाम होंदे या सरदार दी मनण वाला चंगा गुलाम है? इतफाक है। हुण मैं ना दस्या है, अपने आप तो पुछया है, जो दीन दे विच असा मनमानी करेंदे आ या सरदार दी मनेंदे आ? नहीं, मैं और वाजे करा, जितना समझना आवे समझावना जरूरी है। मोहब्बत अहले बैत दे दावेदार जरूर आए, लेकिन सिर्फ दावेदार होना जरूरी नहीं, इन्हां दा अतात गुजार होना जरूरी है। हर बंदे तो पूछिए, सारे मोहब्बत अली रख देन, सारे विलायत अली रख देन, लेकिन किस्मत दो
कुछ अली दे तरफदार हैं, कुछ अली दे ताबेदार हैं। जरा तवज्जो नाल, मुश्किल जिहा जुमला, ये कोई कियास ना पिया पढ़दा, ये नहीं भी ज़ेहन टुरदा वंजे ते तुहानूं दीन बना के दसी वंजा, ना जिम्मेदारी दे लफ्ज़ पिया पढ़दा, क्योंकि मैं तुहानूं जवाब दे नहीं हाँ, मैं उसनूं जवाब दे आ जिहड़ा हर वेले मेरे तो बाखबर है। तुहाडे इस वक्त का हिसाब भी मैं देना है, जो इतना वक्त लेके आए हो, तुहाडे वक्त विच मैं तुहाडे हवाले क्या कीता, कीमती काम छोड़ के आए हो, मसरूफियत तर करके आए हो, मैं तुहाडी एंटरटेनमेंट वास्ते नहीं आया, तुहाडी तफरी वास्ते नहीं आया, तुहानूं खुश करन ना आया, खुदा नूं राजी करन आया। तुसां भी इहो नीयत रखो, जो अपने आप नूं खुश करन वास्ते मजलस च ना आए, अपने खुदा नूं खुश करन वास्ते मजलस च आया। तो विलायत अली दे कुछ तरफदार हैं, कुछ ताबेदार हैं। तवज्जो नाल, तरफदार शिया नहीं होता, ताबेदार शिया होता है। तरफदार होना काफी नहीं, ताबेदार होना लाजिम है, क्योंकि तरफदार सिर्फ तरफदार होंदे, जेड़ा ताबेदार होवे ओ ताबेदार भी होंदे, तरफदार भी होंदे। अली दू तरफदारी दी लोड़ नहीं, ताबेदारी दी लोड़ है। हुण किवें पता लगे, जिस दी सिर्फ जबान अली अली करे ओ तरफदार है, जंदे पूरे किरदार चो विलायत अली दी खुशबू आवे ओ ताबेदार है। होर आसान करा, तरफदार ओ होंदा है जेड़ा सरदार अली नू मन्ने ते मर्जियां अपनियां करे। तरफदार कौन है, जेड़ा सरदार अली नू मन्ने मर्जियां अपनियां करे। ताबेदार होंदे जेड़ा सरदार भी मन्ने और अली दी मर्जी भी मन्ने, वो ताबेदार है। नहीं, मैं मिसाल दे के समझाना, तरफदार दी गुमराही दे इमकान मौजूद है, ताबेदार दी गुमराही दा इमकान कोई नहीं। जिस वेले अली मौला कूफे तो लश्कर लैके निकले आए, तवज्जो करे आए, लश्कर दे विच दो किस्म दे बंदे आ, मैदान सिफीन दी तरफ अली दा रुख आई, लश्कर कूफे तो लैके निकले, गल याद ने, मैदान सिफीन दी तरफ रुखा, लश्कर कूफे तो लैके निकले। अली दे लश्कर विच दो किस्म दे बंदे आ, कुछ अली दे तरफदार आएन, कुछ अली दे ताबेदार आएन। इंजी है, जिस वेले एन मैदान दा शबाब हाई जंग दा, बार्डर तुपार नेजे दी चुंझ ते कुरान दे चार वर्क के बुलंद होए। जरा तवज्जो नाल ते जरा एहतियात नाल, बार्डर दे परले पासू नेजे दी अणी ते कुरान दे चार वरके बुलंद होए, जेड़े सिर्फ तरफदार आए अली नू छोड़ गए, जेड़े ताबेदार आए उन्हें आखिया ना कुरान वेखना ता नेजे दी अणी ते नहीं वेखना, अली दी शकल च वेखना। दरअसल कुरान अली है, अली दी अतात वाजिब है, अली दी अतात एने दीन है। फिर जड़े तरफदार आन सिर्फ वो अली छोड़ गए, दो चार बंदे नहीं, दा हजार बंदा, कितना ते बात सोचो कि नहीं हो सकता है दीन ते औखा वेला आवे, असी तरफदारी दा दावा करन आले किदाई सज्जे खबे ना हो वजिए, क्योंकि सारे इम्तिहान कट्ठे आवने,
तवज्जो करिया जरा, बाकियां ते ता एक एक करके आए, साढ़े ते इकट्ठे आवणे ने, जेड़े गैबत दी जिंद गैबत इमाम में जिंदगी गुजरेंदे पे ओ इकट्ठे आवणे ने। किदा ये ना होवे जो असा इमाम दी अतात तो पीछा हट वंजिए। इमाम दी अतात छोड़न दा मतलब है खुदा दा दीन छोड़ना। फिर ज़हूर इमाम करीब तर है, करीब है या नहीं? कुछ तैयारी भी कीती नहीं है कोई ना, इमाम दा ज़हूर होवन आला है। बोलो ना, मैं तो दी मजलस मजमे तो पढ़ेंदा होना, मैं कदी दाद नहीं मंगी, मैं आदो ना तवज्जो करो ते नाल मेरे पढ़ो। इमाम दा ज़हूर होवन आला है, किसे तारीख दा पता है? नहीं, अचानक होवन है, हुणे हो सकदा है, दो मिनटां पांच मिनटां च हो सकदा है, अल्लाह करे हुणे होवे। तैयारी कीती होई नहीं या कोई ना, इमाम जो मंगे देसो, खून मंगे, औलाद मंगे, माल मंगे, मौला ए डेरे आले ता तैयार है, बाकियां दा पता नहीं। ए आदन जान मंगो ता हाजिर, औलाद मंगो ता हाजिर, माल मंगो ता हाजिर। साईं दा फरमान है, इन्हां ने भी दसा मैं को नवा दीन लेके नहीं आवना, मेरे कोल कोई नई शरीयत नहीं, मैं को नवी गल नहीं मनवावनी। दीन नाने मुहम्मद वाले है, कुरान मेरे कोल किताब दी शक्ल च है, जड़ी नाने ते नाजिल होई है, मनवावना उहो को जो जड़ा यारा इमामा मनवाया है। एक गल ता नौजवान कंप्यूटर ज़दा नस्ल कोलो पुछ ले, एक गल दा जवाब ते मांग ले, जेड़े रात दो बजे ताई फेसबुक ते बैठे रहने, जेड़े यारा इमामा दे आके सुबह दी दस मिनटां दी नींद कुर्बान नहीं करें दे, ओ बारहवें दे आके जिंदगी कुर्बान करे सी। जड़ा यारा इमामा दे आके वी मना दे बाद एक मन जकात नहीं देंदा, वो सारा माल दे सी। जड़ा यारा इमामा दे आके साल भर खा खा के बचत दा पंजवा हिस्सा खुम्स अदा नहीं करेंदा, वो सारा माल देंदे। परेशान हो गए हो, परेशान हो गए हो, फिर कसूर तुहाडा भी कोई नहीं, कसूर है साडा। असी तुहाडे कोलो दाद मंगी तुसा दित्ती, असी तुहाडे कोलो मुंह मंगी नियाज मंगी तुसा दित्ती, असी तुहाडे कोलो छोटे गोश्त दियां फरमाइशां कीतियां तुसा पूरी कीतियां, इस उम्मीद ते कीतियां जो 200 बंदे नू खिताब करना, 400 बंदे नू खिताब करना, उवा राह दसैसी जिहड़ा 14 दा रस्ता है। लेकिन असा अपने नफ्स दी इत्तेबा शुरू कर दित्ती, असी खुदा परस्ती छोड़ के नफ्स परस्ती दा गलबा आ गया। इस वास्ते जिहड़ा 5 मिनट दाद ना देवे वत असा उसनू नाजेबा अल्फाज देवने शुरू कर दिते, जिहड़ा सन वाह वाह नहीं करेंदा असी उसनू झिणकां देनियां शुरू कर दितियां, जिहड़ा सन दाद नहीं देंदा असी उस बंदे ते जुमले कसने शुरू कर दिते। फिर हौले हौले असा अल्लाह दी रिजा छोड़ दी ते बंदियां तो पुछना शुरू कर दिता, राजी बैठे हो? फिर असी 14 दा हुक्म छोड़ दिता ते लोगां दी जेब तो नजर आई। ज़ुल्करनैन शाह राजी होवे तो होवे, चूंकि इस दा इनाम नगत है, बाकी 14 नाराज होंदे तो खैर है, बाद च डिठी वैसी केड़ा कैं डिठा है, जो इस दी जेब इस दा लिफाफा सैयद दा नगत है ते बाकी हर शै उधार है। ए आले मुहम्मद दे पैरोकार दा अकीदा नहीं, ए आले मुहम्मद दे मुखालिफ दा अकीदा है। मैं हर वो लफज बयान करना शुरू कर दिता जेड़ा मेरे अपने जेन दी पैदावार आई। मैं फजायल पढ़ने शुरू कर दिते ते 14 नू खुदा दे नाल रला छोड़िया। मैं मसाए पढ़न ते आया ते 14 नू अपने आप तो भी गिरा छोड़िया। परेशान हो गए हो यार, मैं हकायक पढ़ रहा मेरे सामने जेड़े मौजूद है। मैं फजायल दी आड़े 14 खुदा दे बराबर रख छोड़िया जो जमीनो आसमान दे मालिकीन। मैं फजायल पढ़न लग्या खुदा दे बराबर खड़ा कर दिता, मैं मसाए पढ़न लग्या इन्हां अपने तो कम तर बना छोड़िया।
क्यों ऐसा होया? क्योंकि मैं तुहाडे सामने आया, मैं चाहिदा है आज जो मैं करबला बयान करनी है, सिर्फ वाकियात करबला न पढ़ के आवा बल्कि वाकियात करबला दे नाल मकसद करबला भी पढ़ के आवा। गरीबी ये है, ना मैं वाकियात करबला किताब चो पढ़े ना मकसद करबला पढ़िया। जीवें जीवें मेरा जेन मसाइब बढ़ेंदा गया मैं मजमून बना लिया, जीवें जीवें मेरा जेन फजायल बढ़ेंदा गया तो मैं जनाब दे सामने पेश करके तुहाडी दाद दी उम्मीद रखी है। मेरे ते खुदा भी नाराज है, मुस्तफा भी नाराज, बारह इमाम भी नाराज हैं। फिर मैं और डिठाई दा मुजाहरा कीता जो मैं ये भी आख्या जो इस मजमे दे विच पाक हस्तियां मौजूद हैं, मैं उन्हां दे सामने मिंबर ते बदतमीजियां भी कीतियां, मैं उन्हां दे सामने दीदा दलेरी नाल झूठ भी बोले, मैं उन्हां दे मकसद नूं नुकसान पहुंचाण दी कोशिश भी कीती। मेरे दिल दे विच ना कौम दा दर्द आया, ना खुदा दा खौफ आया, ना चौदह दी अतात आई। मैं वेख रहा मेरे मकतब दे खिलाफ हफ्ते तो साजिश जारी है, कौमी असेंबली बिल पास कर छोड़िया, सैनेट दे विच पेश होवन वास्ते तैयार है, लेकिन पाकिस्तान दे कोने कोने ते मैं निगाह रखी है, किसे पासो तो आवाज बुलंद होवे कि कोई दुश्मन अहले बैत किवें जुर्रत कर सकदा है जो अहले बैत दे खिलाफ कानून बनावे। मैं अपने सामेईन दे विच भी ये चीज नहीं वेखी, मैं मिंबर ते खिताब करन वालियां दे विच भी ये चीज नहीं वेखी। तकरीबन तकरीबन मेरे इल्म दे मुताबिक 200 तो ज्यादा मजालिस होईयां जदन कौमी असेंबली तरमीमी बिल पास होया, उस तो बाद हुण तक मैं किसे पासो आवाज बुलंद होंदी हुई नहीं दिठी। क्या असीं इतने बेहिस हो गए? क्या सनावण वाले खतरात दा पता ही कोई नहीं? क्या असीं आवण वाले मुश्किलात तो इतने गाफिल हैं? अगर गफलत इस हद तक बढ़ गई है तो बारहवें इमाम का इंतजार किवें करेंदे पे हो? मुश्किलात दे अंबार आवणे, परेशानियां बढ़ वैणियां, अपने आप की तरबियत कर, कम अज कम कौमी मामलात दी आवाज बुलंद करो। क्यों कौम तकसीम हो गई है ग्रुपां दे विच? क्यों बन गए वखरे वखरे अकीदे? क्यों बन गए अलहदा अलहदा नजरिए? क्यों तकसीम हो गए मातम दे हलके? क्यों वड़ी गई मजलसा? क्यों अलहदा अलहदा हो गई मसीता? क्यों बन गए वखरे वखरे इमाम बरगा? इसकी वजह क्या है? ये आपे नहीं बने। क्यों भिरा दे दिल च भिरा दी नफरत पैदा की जा रही? क्यों एक वेड़े दे विच चार चार अकीदे नजर आ रहे? क्यों भिरा भिरा दा दुश्मन हो गया? इस घर नूं अंदरों भी भा लगी हुई है, बाहरों भी भा लावण की कोशिश कर रहे हैं लोग। केड़ी केड़ी भा बुझे सो? कम अज कम अंदर ता महफूज कर ले। ओ केड़ा अकीदे जेड़ा किसे बंदे ते नाजल होया? शियत दा अकीदा ता हुआ ही जेड़ा अल्लाह कुरान च भी लिखिया, 14 दी जबान च भी बयान कीता है। क्यों मोहब्बत दी जात नफरत पैदा हो गई? क्यों कौम दी बजाय सोच जात ते आके खड़ गई जो मेरी गुजर हो वंजे बाकी खैर है? बेहिस्सी उरूज ते टुर गई। दीन दे नां ते नफरत दा प्रचार किया जा रहा, विलायत दे नां ते फसाद बपा किया जा रहा, कौम नूं एक दूसरे तो अलहदा कर दिता गया, इल्म दी नफरत दिवाई गई, उलमा दी तौहीन की गई। खुदा दा ना है ऐसा ना करो, बच जाओगे। आज भी मौका है, कट्ठे हो जाओ, आज भी मौका है, बल्कि डेरे ते समझावण दी लोड़ ही नहीं। शायद कोई करिया कोई वस्ती ऐसी नहीं है जिथो शहीद दा पाकीजा खून जाहिर नहीं होया। इतनिया शहादतां देवण दे बाद भी अगर इत्तेहाद पैदा नहीं हो गया पर शहीद तो सुरखरू हो गया, क्या असी शहीदां दे खून नाल वफा की थी? क्या जेड़े शहीद होए उन्हां दे कोई मखसूस अकीदे हैं? क्या दुश्मन दा टारगेट सिर्फ कोई मखसूस अकीदे वाले हैं?
जेड़ा अली उल वली उल्ला पढ़ दे टारगेट है। मैं समझमे की मौजूदगी मुजम्मत करें ना, फिरका वारीयत नूं फरोग दिता जा रहा इस तरमीमी बिल दे जरिए। मैं मुतालबा करे ना हाकम वक्त जो ऐसे शरारत भरे कानून ना बनावे जिस दी वजह तो पाकिस्तान दे वजूद नूं खतरा होवे। साडे मकतब दा अटल फैसला है असी हर कहंदे मुकद्दसात दी तौहीन नूं जायज नहीं समझेंदे। असा हर कहंदे मुकद्दसात दा एहतराम करेंदे आ, लेकिन अकीदा उह है जिहड़ा सन आले मुहम्मद दे जरिए मिलिया। अकीदे ते कोई समझौता नहीं। खुदा रा मिन्नत करे ना, अपील करे ना, दरखास्त करे ना, अपने दिल सीधे करो, मोमिन नाल मुखलिस हो जा, लड़ाइयां झगड़े सुलझ तब्दील कर दियो, उजड़े हुए घर वसायो, बारहवें इमाम दा सिपाही बन, हकीकी सिपाही। इमाम नूं ओ सिपाही नहीं चाहिए जिहड़ा बंदूक चला जाणदा होवे, इमाम नूं ओ सिपाही चाहता है जिहड़ा हलाल और हराम दी तमीज कर सकदा है। जिहड़ा अपने आप नूं बुराई तो बचांदा है वह इमाम दा सिपाही है, जिहड़ा अपने आप नूं अच्छाई च मसरूफ रखदा है वह इमाम दा सिपाही है। तनकीद दा माहौल खत्म करके मुहब्बत दा पैगाम जारी करो। मैं सामईन नूं भी दरखास्त करे सा, मैं बानियां ने जितने भी मजालिस ते बानियां नूं दरखास्त करे सा, मैं पढ़न आलियां दी खिदमत च भी दस्तबस्ता अपील करे ना, जो कौम नूं कौम बढ़ावन दी कोशिश करो। आवण आले वाकियात और हालात, आवण आला जमाना दिन ब दिन इम्तिहानात लैके आ रहा, लेकिन कौम दा इत्तेहाद लाजिम है। हर महाज से कामयाबी दी जमानत है कौम दा इत्तेहाद। हो सकता है इस तरमीमी बिल वास्ते जिमें बजुर्गान कायदीन फरमा रहे, किसी जात इकट्ठा होना पवे, किदाई अपनी ताकत दा मुजाहरा करना पवे, जिमें जकात दा कानून बने आई तमिलत जाफरी अपनी ताकत दा मुजाहरा किया। वो आमरीयत दे दौर दे विच वो कानून असम्बली तो बाहर वंज पे आई, हुण भी जरूरत शायद पै सकती है, लेकिन मैं फिर बार बार अपील करे ना, एजा साफ करो। असा इत्तेहाद बैन अल मुस्लिमीन दियां बुनियादा रखण वाले हाँ, असी मुसलमान नूं भाईचारे दा दर्स देवण वाले हाँ। जेले असा इत्तेहाद बैन अल मुस्लिमीन दे बुनियाद रखण वाले हाँ, तवत इत्तेहाद बैन अल मुस्लिमीन उस मोमिन इत्तेहाद बैन अल मोमिनीन उस तो वड्डा वाजिब है। ओ दूसरे दे किरदार ते नजर रखण दी बजाय अपने किरदार दा जायजा लै, दूसरे दियां बुराइयां तलाश करण दी बजाय अपनियां बुराइयां तलाश करो। किसी कोलो गलती हो वैंदी है तो चुप कर जाओ, गलती वाला जाने तो बख्शण वाला जाने। उस सत्तारुल अयूब है, उस मेरियां कितनियां गलतियां लुकाइया हुई, उस साढ़े सारिया के कितने कितने गुनाह लुकाए हुए। सन भी चाहिदा जो मोमिन वास्ते बाएसे इज्जत बनीए, उसनू महफलां शर्मिंदा न करिए। बारहवें इमाम हो जवान हो मेरे पुत्रों, आओ अपने किरदार का तहफ्फुज करो। मीडिया की यलगार है अपने किरदार नू बचा, अपने आप नू पाकिजगी की तरफ रागिब कर, जो तेरे इमाम का जहूर करीब तर है। तेरे इमाम का रस्ता रोकण वाले तो मैदान अमल च मौजूद हैं, लेकिन इमाम की हिमायत करण वाले अजन भी ख्वाब गफलत च हैं। आओ अपनिया मस्जिदां आबाद करिए, आओ इमाम बारगाह मुहब्बत का पैगाम देवीए, आओ एक दूसरे का एहतराम करिए, नफरत की फिजा नू खत्म करके इत्तेहाद और एक प्लेटफार्म ते कट्ठे होवण दा इरादा करिए। एक बे दा एहतराम वाजिब, इस दीन दी हिफाजत करिए जेड़ा दीन भैण ते भिरा औखा पहुंचाया। मैं बिस्मिल्लाह करा, इस दीन दी कदर करिए, जिंदगी दराज होने इंशाल्लाह हयाती होने, इस दीन दी कदर करिए जिथे भिरा दा खून खर्च होया, भैण दी चादर खर्च होई आई।
साढ़े तक इवें नहीं पहुंचे। आज हलाल हराम की तमीज है, इबादत गाह आबाद है, खर्चा होया। बिस्मिल्लाह चाचा, बिरा खून दिता, भैन चादर दिती, सादात बैठे हो, जुमला हदिया करा। बिरा वास्ते खून देवना सौखा, भेण वास्ते चादर देवना। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। बिरा वास्ते खून देवना सौखा, भेण वास्ते चादर देवना औखा। कसम है वादौला शरीक दी, करबला तू शाम ताई इतना भिरावा नहीं रुन्नी जितना चादर रुन्नी। जिथे भी मिल दी आई मखलूक खुदा, सड मार के आ दी आई चादर दे, ओ मैं नबी दी थी। ओ मैं बिस्मिल्ला करा, मैं बिस्मिल्ला। दो आंसू बाबा, दो हंजू, दुआ भी जेने च रखो जी। बिस्मिल्ला, बिस्मिल्ला करा, बिस्मिल्ला करो। इतना भिरावा नहीं रुन्नी जितना चादर नु रुन्नी। अगला लफ्ज भी पढ़ा, गुरबत है जो लोग भिरा नु ही मारे, भैन नु ही मारे। इस तो वड्डी गुरबत, भिरा नु हिको वार मारा ने, भैन नु हर रोज मरे दे, हर शहर च मारे ने, हर बाजार च मारे ने। ओ मैं दारैन कुर्बान कर छोड़ा, बिरा नु इतना मारिया ने, जेले सकी भैन मैयत आई है पहचान नहीं सकी। हसरत नाल पूछ दिया आई, आ अंता अखिल हुसैन, मां जहरा दा बचड़ा हुसैन तू है। ओ मैं बिस्मिल्ला करा, ओ मैं दारैन कुर्बान करा, मां जहरा दा बचड़ा हुसैन तू है। भैन इतना मारिया ने, जिगर संभाले। जले कैदा निभा के वलिए, सक्का बिरा मोहम्मद हनफिया, पुछदा ही सजाद इन्ना मस्तूरा च मेरी भैन ज़ैनब कित्थे। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। इन्ना मस्तूरा च मेरी भैन उस वेले उठी गई, हौले हौले आ दिए मोहम्मद भिरा मैं कुछ शाम खा गई। कामत ज़ैनब सलासतो अय्याम, त्रै दीवारा ताई अली दीदी खड़ी रही बाजार सजदे रहे। ओ मेरी दारैन कुर्बान हो गए, ओ मैं बिस्मिल्ला करा, ओ मैं हौसले नाल पढ़दा। वक्त मुकदा वेंदे, नमाज दा वेला आ गए जी, मैं बिस्मिल्ला। त्रै दीवारा ताई अली दिया दिया खड़िया रहिया बाजार सजदे रहे, बदमाश जमा होंदे रहे। त्रै दीवारा जो गुजरिया न होण ऐलान होया पैदल घेनाओ। अल्लाह अकबर, अजरकुम अल्लाह। इज्जत आले पैदल दा नाम आया, कै वेले सजाद दौड़े दिया, कै वेले भीरा दे कप्पे होए सर दौड़े दिया। हौले हौले आ दिया वीर अगा बदमाश खड़े। ओ मैं दारैन कुर्बान करा, ओ तुहाड़ियां जिंदगियां दराज हो गए। अगा कितने बदमाश, रिवायत आ दिए कामो बेश 5 लाख बदमाश। इतनी भीड़ आई विचो मर्द नहीं लंघ सकदा, जेले ऐलान होया जो पैदल घेर लो उस वेले आ दिया ही सजाद, कोई वास लग नहीं तला इना ना आँख मैं बाजार न ले जाओ। ओ मैं बिस्मिल्ला करा, अल्लाह अकबर। हौसले ना, मैं नौकरी खड़ा। सजाद कोई वास लग नहीं तला इना ना आँख मैं बाजार न ले जाओ, जेले कोई वास नहीं लगा हूं भीरान सड मारस। आदि आयु हुसैन तू कुरान सुना, मैं बाजार अबूर करा। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर।
गरीब दे लब हलन अम हसिबताना असहाब अल काफ वर रकीम कानू मिन आयातना अजबा। हुसैन कुरान शुरू की चाहे बीबी पहला कदम बाजार रखिया इज्जत आले इशारा करे ना जिवे लिखी हो या ना पढ़ सकदा इतनी भीड़ आई बाजार कैवेले सैन दा मत्था इस दीवार ना लगया कैवेले इस दीवार ना लगदा साढ़ मार गया दी आई लोगो मैं नबी दी दिया। अज रोको मलल्ला अज रोको मलल्ला दो मिनट जिंदगी दराज ओ मैं बिस्मिल्ला करा वत जले ढेर औखी बनी इस होड़ा दिए सजाद मैं आसरा दे सैया दे सजाद फूफिया दे अग्गा आए अल्लाह गवाए हर बीबी सजाद दी कंड पिछाई यलुजना बाजा हुन्ना बेबाजे एक बीबी दी कंड ते दूजी दा मत्था दूजी दी कंड ते त्रीजी दा मत्था सजाद फरमाए एक रस्सी आई बारह बीबिया अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर एक रस्सी आई बारह बीबिया जुमला बहु औखा देना दुआ कर छुड़ाए एक रस्सी बारह बीबिया इज्जत आलिया कहंदा कद बुलंदा कहंदा छोटा कहंदे हत्था च रस्सी कहंदे गल च रस्सी हुसैन दी दिया दी आई फूफी अम्मा कद सीधा न कर मरहबा मरहबा। अज रोको मलल्ला आखिरी जुमला बिल्कुल आखिरी जुमला दुआ करे आए इज्जत आले एक रस्सी बारह बीबिया सजाद दी कण ते अली दिया नौहां दे धीआं दा मत्था सजाद मौला पा दिन मिनहाल शाम दा बाजार आई एक इयो जिया वेला आए मैं मौत दी दुआ मंगी आई आदे मौला केड़ा वेला आई सैयदा दे एक जालम मेरे जंजीर छिकेन मेरी कंड ते फूफिया आएन मैं जमीन ते झड़िया कला नहीं फूफिया नाल झड़ पईया मेरी गुरबत आई मैं लोगां दियां मिन्नतां करे नाम पिछा हट वंजो जेड़ी झड़ पईए अली दीदी है ओ जेड़ी उठी नहीं सकदी नबी दी गैरत अय्या मुन कालबियन कालबोन अल्लाहुम्मा तकब्बल मिन्ना बेहक़े सैयदा ज़ारा वाबीहा वाबालेहा वाबनीहा अल्लाहुम्मा तकब्बल मिन्नी मालिक बेनियाज कबूल फरमाए। मुश्किल वक्त है नमाज दा टाइम हो गया बाबा बिस्मिल्ला बिस्मिल्ला मेरी मजाल सैयदा दे मिनाल एक वेला इयो जी आए मैं मौत मंगी आई आदया का केड़े वेले फरमाया मेरी कान ते फूफिया है एक जालिम जंजीर जो चिके न फूफिया झान पईया मैं उठा न सकदा जो मेरे हाथ बद्दे होया है गुरबत आई लोगां दियां मिन्नतां कीतियां मैं आके पिछा हट जाओ जेड़ी झान पईए नबी दी धी है। हुण एक जुमला होर पढ़ना पौसी अपने कोलू ना पढ़दा अगर कोई शाम दा जवार है तो हाथ चावे मैं एक गल करनी है तस्दीक मंगदा बाबू साथ तू लेके यजीद दे दरबार ताई मर्द टुरे ता 5 मिनट लगदे परदादार टुरे ता 7 मिनट लगदे अल्लाह गवाए इतनी वार झड़ी है जेड़ा 7 मिनटां दा सफर आ अली दिया दिया दे 9 घंटे लग गए आदिया है मेरा अल्लाह सादी कुर्बानी कबूल सयालमुल लजीना जालमु अय्यमुन कालबियन कालबून अल्लाहुम्मा तकब्बल मिन्नी व तकब्बल मिनहुम व तकब्बल मिनहुन्ना बेहक ज़हरा व अबीहा व बालिहा व बनीहा अल्लाहुम्मा ला तजअल मुसीबतना फी दीनिना बेहक दमल हुसैन अल्लाहुम्मा अज्जल वलीयकल फरज सल्ले अला